आमतौर पे हिचकी आने पर हम कहते हैं कि कोई याद कर रहा है, पर हिचकी क्यों आती है, इस पे किसी का ध्यान नहीं जाता। हिचकी आने का कारण है कि इसमें कई बार आपकी छाती, पेट और गले में दबाव महसूस होता है। इस वजह से बात करते समय आपको हिचकी आती है। पेट व फेफड़े के बीच स्थित डायफ्राम के किसी वजह से सिकुड़ जाने के कारण फेफड़े तेजी से हवा खींचने लगते हैं, जिसके कारण एक ध्वनि उत्पन्न होती है, जिसे हम आम तौर पर हिचकी कहते हैं। हिचकी आने के बहुत से कारण होते हैं, जैसे कि ज्यादा खाना खा लेना, एसिडिटी की समस्या, जल्दी खाना, बल्कि कई बार तो दवाइयों के साइड इफेक्ट भी हिचकी की वजह बन जाते हैं। अगर आप भी हिचकी से परेशान हैं, तो इसे रोकने के लिए नींबू और शहद का सेवन करें। ये काफी मददगार होता है। तो हिचकी आने पर एक लंबी सांस लें और कुछ देर के लिए अपनी सांसों को रोक लें। फेफड़ों में मौजूद सारे कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल जाएंगे, तो हिचकी अपने आप रुक जाएगी। अगर आपको अगली बार हिचकी आए तो इस नुस्खे को अपनाना ना भूलें। ब्यूरो रिपोर्ट, आरती यादव, न्यूज़ 8।